पैरट। पैरट को हिंदी में क्या कहते हैं जानेंगे आज के इस छोटे से वीडियो के माध्यम से। पैरट को हिंदी में कहते हैं तोता, पक्षी अथवा हरित पंख। एग्जाम्पल्स के साथ इसे हम समझते हैं। नंबर 1, द पैरट मिमिक्ड द साउंड ऑफ द अदर बर्ड्स। द पैरट मिमिक्ड द साउंड्स ऑफ द अदर बर्ड्स, अर्थात तोता अन्य पक्षियों की ध्वनियों की नकल कर रहा था। Number 2, she taught her parrot to say a few words. She taught her parrot to say a few words, अर्थात उसने अपने तोते को कुछ शब्द कहना सिखाया।